हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। अगर आप एक नए कंटेंट क्रिएटर या फिर नए यूट्यूबर हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मगर क्यों? क्योंकि आज इस वीडियो में आपके लिए वो इंपॉर्टेंट साउंड इफेक्ट लेकर आ गया हूँ जिनका ज़्यादातर क्रिएटर्स को नाम भी नहीं पता। अगर कहीं से नाम पता चल जाए तो उन्हें डाउनलोड कहाँ से करें, बहुत ही टफ काम हो जाता है एक नए यूट्यूबर के लिए, लेकिन नामुमकिन नहीं। इस वीडियो में वो सभी साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे जो मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं एक नए कंटेंट क्रिएटर के लिए या फिर एक नए यूट्यूबर के लिए। साउंड इफेक्ट को शॉर्ट फॉर्म में एसएफएक्स भी बोलते हैं। साउंड इफेक्ट्स का हमारी वीडियो में क्या रोल होता है एक बार इस एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ सकते हैं। दोस्तों, इस उदाहरण से भी आपको समझ नहीं आया तो इस उदाहरण से भी समझ सकते हैं एक बार। अगर आपको ये सभी साउंड इफेक्ट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन हाँ, जो जिप फाइल आपको मिलेगी उस पर एक पासवर्ड लगा है। उस पासवर्ड को जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखें। हाँ, एक बात और, कई भाइयों का डाउट रहता है ये साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट फ्री हैं या फिर नहीं। तो दोस्तों, ये साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री हैं। आप टेंशन फ्री होकर इन्हें अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। इन साउंड इफेक्ट्स पर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। वीडियो करते हैं स्टार्ट। साउंड इफेक्ट्स को ध्यान से सुनो। मिलते हैं ऐसी और इम्पोर्टेंट वीडियो में, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।